मंत्र का इतना जल्दी असर हो गया। अचानक ही भूत की आवाज आने लगी। फिर से नया मंत्र पढ़ता हूँ, कुछ नया होगा। ये अड़कम दड़कम दोम धड़ाका लेतर बेतर से मम्मी मरी क्यों? रुक जा, कौन है भाई? कपड़े पहन के आ गया है मेरे कपड़े खराब करने के लिए? अच्छा हुआ ट्रेन नहीं आ रही है, अगर ट्रेन आती तो बिना टिकट के मेरा वर्ल्ड टूर हो जाता। क्या तो टूर जिससे हो गए दूर, मोमबत्ती से मोम पिघल